लो जी दोस्तों, आ गया है गोभी फ्राई, वो भी हलवाइयों वाला। गोभी फ्राई तो हम लोग घर पे बनाते ही है, लेकिन जो हलवाई होता है वो एकदम हट के रेसिपी फॉलो करते हैं। तो चलिए आज वैसे ही बनाते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शेफ़ नितेश। तो पूरी रेसिपी देखने के लिए जल्दी से मेरे YouTube चैनल हॉराइजन रेसिपीज़ में जाकर के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, जिससे कि आप भी यूं ही हट के रेसिपीज़ बना पाए और अपने फैमिली मेम्बर्स और रिलेटिव्स को इम्प्रेस कर सके।